सब लोग उम्मीद करता आप अच्छे होंगे। कस्टमर की शिकायत है कि मेरे फ्रिज में आगे से पानी आ रहा है, तो उसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं और मुझे इसका समाधान बताओ। तो मैं कस्टमर के घर पर आया हूँ। ये आप देख सकते हैं पानी नीचे गिरा हुआ है, जिस वजह से फ्रिज में जंग भी लग सकता है और ये शुरुआत के दिन है, तो उसको क्या चीज़ करनी चाहिए। अगर बात करें तो इसके पीछे 2 रीज़न होते हैं पानी आगे आने के। सबसे पहला रीज़न ये होता है कि फ्रिज में स्लोप होना चाहिए, यानी ये पैर है, ये आप दिख रहे होंगे, ये पैर, तो ये फ्रिज पीछे की तरफ थोड़ा सा इस तरीके से झुका होना चाहिए। झुकाने रखने के लिए आप पे छोटा टाइल का टुकड़ा भी लगा सकते हैं ताकि पानी आसानी से निकल सके। दूसरा रीज़न ये होता है जो चिलर ट्रे होती है, कई बार हम इसमें सामान वगैरह दूध वगैरह रख देते हैं तो ये नाली ब्लॉक हो जाती है। तो चिलर ट्रे को हर 10 से 15 दिन में साफ़ करें और इस तरीके से आप अपने फ्रिज को बचा सकते हैं पानी आगे।